भाई आई डोंट नो भाई कितनी बाइक हैं गाइस, अब खुद गिन लो यार। आज के लिए सॉरी, मैं नहीं गिन पाऊंगा, मेरे बस की नहीं आज बाइक गिनना। मेरे को डर ही लग। ओए होए पहले गियर में एक था, दूसरे में शमशान घाट। भाई तो गाइस लेट्स गो। हेलो कैसे हो भाई? क्या? अरे भाई थैंक यू भाई, थैंक यू यार। चल भाई भाई लौंडे आ गए थे कुछ मिलने के लिए। हम लोग यहाँ से गाइस पहले दिल्ली जा रहे हैं, ठीक है, फिर वहाँ से हम लोग कहाँ जाएंगे पता है? हम लोग वहाँ से गुड़गांव जाएंगे। आज भाई मौसम चेक करो तुम लोग, अबे मज़ा आ जाएगा आज तो। भाई क्या क्रेजी मिली थी, लिमिटर आ गया, गेयर ही खत्म हो गया भाई। ये गाइस ये मेरे को लग रहा है हिलेगा, ये यहाँ देखो ना ये हिल रहा है, तो अगर मैं इसको टाइट भी करूँ ना तो ये मेरे को लग रहा है गिर ना जाए। ऐसे तो नहीं जाएगा कहीं क्योंकि ये इसके ऊपर इससे बॉल से बंधा हुआ है, बट हाँ स्टिल रिस्क है। लेट्स गो भाई। मेरे को ना इसका डर लग रहा है यार, लेकिन पता है मैंने बहुत टाइम बाद लगाया है ये, एंड स्टिल गाइस आज ना फरीदाबाद से मैं यानी कि ZX-10R एंड ड्यूक एंड BMW S1000 RR हम 3 लोग जा रहे हैं। एंड सच बताऊँ मेरे को ना मेरी आवाज़ नहीं आ रही अभी, इस वाले हेलमेट की गाइस आदत नहीं है मेरे को, थोड़ा सा डिफरेंट है। इसको गाइस मुझे निकालना पड़ेगा, देखो हवा से ही जब ये पीछे हो रहा है फिर तो भाई ये पूरा ही लेट जाएगा। आज हम लोग ना बहुत हौले हौले चल रहे हैं, वरना तो भाई हम लोग दिल्ली बहुत जल्दी पहुंच जाते हैं। देखो अभी तक हम लोग दिल्ली नहीं पहुंचे, तो आज देखो मज़ा आने वाला है, आई नो, पर हाँ धीमे धीमे आएगा। लोग देखो भाई सुबह सुबह साइकिलों पे जा रहे हैं एंड हमें देखो अपनी अपनी बाइकें निकाल देते हैं, क्या बात है भाई। गाइस फ्यू मोर बाइकर्स वी स्पॉटेड संडे राइड पर जाते हुए। ये हमारे साथ के नहीं है, पर हाँ ये भी जा ही रहे हैं संडे राइड पे। इट्स निंजा 1000 एंड इसके आगे इट्स हायाबुसा। चलो हायाबुसा के बाद चलते हैं, हायाबुसा दिखाता हूँ आप लोगों को। निंजा वाला भाई जगह नहीं दे रहा है। हायाबुसा नंबर 1, हायाबुसा नंबर 2, super bikers complimenting each other. पानी में क्यों मार रहा है? मेरे को तो गाइस नहीं बनाना, मैं सीधा आज पता है क्या सोच रहा हूँ, XP 100 भरवाऊँ। 100 भरवाऊँगा सीधा भाई 500 का डाल दे। 500 का मत डलवा, 200 का डलवा ले, बहुत है। 200 का डाल दे, 200 का पेटीएम डाल दे, कैश बैग में पड़ा। गाइस आज हम लोगों का पता है क्या प्लान है, उसमें भी XP 100, इसमें भी XP 100। हम लोग आज सबसे ज़्यादा पावरफुल तेल भरवाने वाले हैं, क्योंकि तुम लोगों को पता है गाइस अभी कितनी दिक्कत हो रही है रिसेंटली फ्यूल के लिए। फ्यूल से गाइस मेरा मतलब पता है क्या है? क्या भाई ये ना गाइस फ्री हो गया मेरे को लग रहा है, ये टाइट ही नहीं हो रहा है। देयर इज़ एन इशू भाई, कोई तो इशू है, ये ना ऐसे हिलता नहीं है गाइस।
नहीं नहीं, हो रहा है हो रहा है हो रहा है भाई साहब। पेट्रोल भाई, पेट्रोल पंप पर आग लगाने वाली चीज़ें अलाउड नहीं है। ये पागल हो गया भाई। कर दिए थे भाई 200। देखो भाई सबको। क्रेजी, लेट्स गो लॉन्डो। बच्चे कितने क्रेजी होते हैं ना भाई, कैसा रिएक्शन आता है एकदम ऐसे, आइज फुल ऑफ इमोशंस। गाइस मेरे को ना दिल्ली की एक चीज़ बहुत बेकार लगती है, दैट इज़ ट्रैफिक। भाई दिन में मैं जितना अवॉइड कर सकता हूँ ना दिल्ली आना, उतना अवॉइड करता हूँ। बट अभी संडे को सीन कुछ ऐसा होता है ना कि बाकी बाइकर्स हमारे दिल्ली से मिलते हैं, तो हम लोग सोचते हैं कि चलो दिल्ली में साथ मिल जाएंगे। ऐसा नहीं है कि हम लोग खाली दिल्ली में ही मिल सकते हैं, हम लोग और भी जगह मिल सकते हैं, हम लोग सीधा गुड़गांव मिल सकते हैं, पर हम सोचते हैं कि ज़्यादा राइड करें एक साथ में, है ना। तो बस यही सीन है। गाइस वी हैव फाइनली रीच्ड धौला कुआं एंड पुलिस वाले ने पकड़ लिया नवी पाजी को। क्या सीन है ये? नहीं है, पुलिस खड़ी है वो। पता है पुलिस वो खड़ी है उनकी बाइक के पास, वही मैं कह रहा हूँ। क्या हो गया तो? कुछ नहीं हो गया, पेट्रोल तो पर XP 100 है, 95 भर दो, फुल कर दो। भाई पुलिस क्यों खड़ी है? क्या रूट लगा हुआ है? लूट लगा हुआ है मतलब? PM का रूट। अच्छा, वो कर दो फुल पेट्रोल 95। यहाँ पे 100 नहीं होता क्या? 100 है लेकिन स्टॉक नहीं है ना। अरे यार भैया, चलो फुल करो। इस टाइम कौन नहीं मिल रहा है? गन्ने का जूस ने तो भैया हमारी रेट मार दी यार पेट्रोल की, क्या बताएं बाइकों की। आ ही नहीं रहा है। है ना, ख़त्म हो जा रहा है हर जगह होगा। सब लोग सुपर बाइक वाले, सुपर कार वाले वही भरवा रहे होंगे ना। यार जा रहे हैं उस बाइक से प्यार में जा रहे होंगे, कम चांस है मिलने का। 4-5 दिन से कम चल रहा है। हाँ, UPI करूँगा। यूपीआई करेगा, मेरा करेगा तो कैश दूंगा। चलेगा तो बता। कर दे, मैं तेरे को डाल दूंगा। तू कर दे, कैश दे रहा है तो तेरे को डाल दूंगा मैं UPI एक साथ ही सब जगह का। मेरा भी कैश ही दे दे तू, और डाल दो थोड़ा सा। वैसे बहुत है, रहने दो, फुल हो गई है। फुल है। हाँ निकाल दो बस, बहुत है। 1100 करा लेना। वो देगा ब्रो मेरे पैसे, ठीक है। लेट्स गो। देखे जरा पुलिस वाले क्यों खड़े हैं। इतनी प्यास लगती है ना भाई, इस बाइक को चला के थक जाते हैं पूरा का पूरा। यार वैसे तो और भी लोग आ रहे थे यहाँ पे, बट आए नहीं। भाई ये बंदा वीटी बाज है भाई। इस बंदे को पिछली बार भी मैंने बुलाया था, ये पिछली बार भी यही बोल के सोया था कि मैं आऊँगा सुबह। अब सुबह मैं कॉल करता हूँ, कभी नहीं आते भाई। नोटिस कर लो गाइस इस बंदे को। वही Z900 व्हीली। फिर तुम मत बोला करो मेरे को कि तुम लोग व्लॉग नहीं बनाते, व्हीली मारते नहीं हो एक साथ। थैंक्स ब्रो। कैसे हो? तू छड़ आई जड़ी उत्ते ਦੀਆਂ हिक्कां उत्ते चार दी रेंज बंदी ਏ औकात तेज ते कलेश दे दी ਜਦੋਂ मर्जी भज भज